बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक काफ़ी दिन मौसम खुश्क रहने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और ख़ित्ता पठवार के मुख्तलिफ़ इलाकों से गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश की इतलात मौसूल हुई। अब तक मरी में 6 जबकि इस्लामाबाद में 3 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। बारिश का सिलसिला मज़ीद 5 से 6 रोज़ तक पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में जारी रहेगा और आने वाले दिनों में बारिश, आंधियों और गरज चमक का फैलाव और ज़्यादा इलाकों में फैलेगा, जिसके बायस ठंडी हवाएं मुल्क के ज़्यादातर वस्ती और बालाई इलाकों में चलेंगी, जो कि हब्स और दर्जा हरारत कम करने में काफ़ी ज़्यादा साजगार साबित होंगी। बारिशों के बायस आने वाले दिनों में रातें मज़ीद सर्द हो जाएंगी, जबकि दिन के दर्जा हरारत भी 4 से 5 डिग्री नीचे गिरेंगे, जिसके बायस गर्मी से निजात मिलेगी और सर्दियों का आगाज़ होगा। अगले 24 घंटों के दौरान सिंध और बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। बारिश का खातिर खा इम्कान मौजूद नहीं है। कराची और गिरदुनवा के इलाकों में समंदरी हवाएं बहाल होने के बायस मौसम मामूल के मुताबिक होगा। अगले 24 घंटों के दौरान गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के इलाकों में बारिश, जबकि पहाड़ी सिलसिलों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान है। सुबह खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों कोहस्तान, पारा चनार, पिशावर, बटखेला, कोहाट, कामरा, मानसेरा, मरदान, सवाबी और गिरदनवा के इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। अगले 24 घंटों के दौरान सुबह पंजाब के इलाकों खित्ता पठवार, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, मरी, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, जेहलम, अटक, लाहौर, नारोवाल, सियालकोट और मलहिका इलाकों में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। बारिश का सिलसिला आज शाम से बुध तक ज़्यादा शिद्दत के साथ जारी रहेगा। इस दौरान मुल्क के बालाई इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ महकमा मौसमियात ने भी ज़बरदस्त बारिशों की पेशनगोई की है। मगरबी हवाओं का सिलसिला आज शाम से मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होगा। मगरबी हवाओं का ये सिलसिला बुध 30 सितंबर तक मुल्क के बालाई इलाकों पर मौजूद रहेगा। इस मौसमी निज़ाम के ज़ेर असर जुमा शाम रात को बालाई खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, जेहलम, चकवाल, सियालकोट, गुजरांवाला में आंधी और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। हफ्ता रात से बुध के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, जेहलम, चकवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, मियांवाली, खोशाब, सरगोदा, हाफसाबाद, गुजरात, नारोवाल, लाहौर, शेखुपुरा, फैसलाबाद और कसूर में वक्फे वक्फे से आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। एतवार से मंगल के दौरान भक्कर, लिया, डेरा गाजी खान, मुल्तान और बहावलपुर डिवीजन्स में भी बाज़ मुकामात पर बाद दोपहर आंधी और गर्द-आलूद हवाएं चलने के अलावा कहीं कहीं बारिश भी हो सकती है। ठंडी हवाओं के बायस मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में हालिया गर्म मौसम की शिद्दत में काफ़ी ज़्यादा कमी वाक़ई होगी। नाज़रीन, ये थी मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट। अगली वीडियो में मौसम की नई खबरों के साथ हाज़िर होंगे। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।